क्या आप जानते हैं जब भी चलते हुए एसी पर इस तरह से हाथ मारते हो तो उसमें से धूल ही धूल निकलती है। कभी कभी तो एसी के कंप्रेसर में 1 किलो से भी ज्यादा धूल जमा हो जाती है। आखिर ये धूल कहां से आती है? और तो और जब एसी चलता है तो उसमें से बाल्टी भर भर के पानी निकलता है, बल्कि एसी में कूलर की तरह पानी भी नहीं डाला जाता। तो आखिर ये पानी कहां से आता है? चलिए जानते हैं। बता दें कि जब भी एसी चलता है तो उसमें लगी हुए कोयल ठंडी होती है और जब हवा इससे टकराती है तो वह भी ठंडी होने लगती है। ऐसे में हवा में मौजूद नमी कोयल के चारों तरफ पानी के रूप में जमा होने लगती है। फिर धीरे धीरे यह पानी इकट्ठा होकर नली से बाहर निकलता है। इसी तरह से जब